देखो तुम यकीन नहीं मानते हो, हम हमारे बच्चों को सर्दी जुकाम खांसी होती तो क्या देते, पूछ लो आप। राधे राधे। राधे राधे। देखो हम तो हमारे बच्चों को कुछ भी नहीं देते, एक खाली थोड़ी सी हल्दी सेक लेते हैं। हाँ हल्दी में थोड़े से गुड़ मिला के हाँ। और उसमें गोली बना के और बच्चों को खिला देते हैं। गोली बना कर। हाँ, और हल्दी थोड़ी और सी गुड़ उसमें नाम मात्र काली मिर्ची भी डाल देते हैं, इससे सही हो जाते हैं बच्चे। और दबा कर सुला देते हैं। और क्या, कैसी खांसी चले, बहुत भले कितनी दिन से चल रही हो खांसी, कितनी बेकार चल रही हो तो भी अच्छी हो जाती है। कितने दिन में? 2 दिन में। सिर्फ 2 दिन में? हाँ। आराम एक बार में पड़ जाता होगा। हाँ। जय श्री राम। वीडियो को शेयर कर दे। खांसी के मरीज बहुत है, बच्चे बहुत है। बच्चे खा सकते, बूढ़े खा सकते, जवान खा सकते।